कई बार ऑफिस, पार्टी या किसी खास फंक्शन में अचानक जूतों से बदबू आने लगती है, जिससे व्यक्ति को शर्मिंदा होना पड़ता है। गर्मियों में ये परेशानी और भी बढ़ जाती है, इसलिए हम जूतों से बदबू हटाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे आज आपको बताएंगे। मोजे बदलना। एक दिन छोड़कर जुराफ यानी मोजे बदलें। जुराफों पर पैरों की गंदगी, पैरों में पसीना बनना भी एक तरह से जूतों से दुर्गंध आने का कारण है। इसका बेहतर उपाय है कि पसीना सोखने वाले मोजे पहना करें। जूते धोएं। चप्पल, कपड़े के जूतों को सप्ताह में एक बार धोएं। चमड़े और अन्य नहीं धोए जाने वाले जूते, चप्पल या फिर सैंडल पर सफेद सिरके का छिड़काव करें, फिर कपड़े से साफ करें या पोछें। जूते सुखाना। जूतों को सप्ताह में दो बार धूप में सुखाएं। धूप में जूतों को रखने से जूतों की बदबू आने की समस्या हट जाती है। बेकिंग सोडा। पैरों की बदबू आने की समस्या में 2 लीटर पानी में लगभग 5 चम्मच बेकिंग सोडा मिलाकर पैरों को और एड़ियों को रगड़ कर धोएं, जिससे पैरों की बदबू हट जाती है। लैवेंडर तेल। जूतों से बदबू आने की समस्या में लैवेंडर तेल की कुछ बूंदे जूते पहनते समय जूतों के अंदर डालें। कपूर। रात को जूतों के अंदर कपूर रखें, उससे जूतों की बदबू हट जाती है। लौंग। जूतों की बदबू हटाने के लिए जूते के अंदर लौंग दाने रखें। लौंग जूतों की बदबू हटाने में सहायक है। फंगल क्रीम। पैरों की उंगलियों के बीच फंगल होने से जूतों में बदबू आने लगती है, इसे दूर करने के लिए आयुर्वेदिक फंगल रिमूव क्रीम इस्तेमाल कर सकते हैं। चाय पत्ती का पानी। सप्ते में 2 दिन चाय पत्ती के गुनगुने पानी में पैरों को डुबो कर रखें, फिर रगड़ कर धोएं, साफ कपड़े से पोंछ लें।